ऐसे करूँ कंफर्टेबल लगता है, ऐसे करूँ तो अच्छा नहीं लग रहा, रिवर्स का करूँ तो करूँ। इसको पहले ऐसे कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैं इसको ऐसे कर रहा हूँ। कौन सी साइड इसको ओपन, ऐसे ओपन, ऐसे नहीं, ठीक है, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, बस यहाँ पे थोड़ा हल्का सा वो टेंडरनेस है। नहीं जो ओपन करो, जैसे मैं इसको इधर ग्लाइड कर रहा हूँ, आपको अंदर से अच्छा लग रहा है। अब मैं इसको इधर ग्लाइड करता हूँ तो वो फीलिंग बता रहा हूँ, ठीक है। तो जैसे कल करा था तो मैं इधर ही जाना, ठीक है। ठीक है। ओपन हल्का सा, ठीक है। अब आप ओपन करो इसको, ठीक है। फुल ज़्यादा हो गया, अभी कैसा है, बेटर क्या है, स्मूथ हुआ।